तो ये गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। जो पुष्पा मूवी में बैकग्राउंड रिंगटोन बजती है, आज हम लोग वो सीखेंगे। पहले मेरी उंगलियों को एकदम स्लो फॉलो कीजिए। अब तेज, ये देखिए गाइस कितना आसान था। इसको इस पे बजाए नहीं, इस पे बजाए, किस पे बजाए इसको। इस पे मस्त बजी। ये कितना आसान था, इसका आप सीख ही गए होंगे।